So guys, this is my Toshiba laptop and you can hear the sound. The fan is somewhere here and it's giving me a lot of sound. Now this is the version is Pentium. This is quite old laptop, 2011 model, and there's lots of dust. Recently we did some work at home as well, and the dust is, since it's very bad, the dust is, there's lots of dust basically. And what we are gonna do, you can see the dust. So what we are gonna do, we need to clean it up at least for the time being. I don't want this annoying sound, and it also shows that how much pressure the motor is taking. So I'll try if I can stop this sound. Okay, so to open this I know this there is a fan below this keyboard, and the way this keyboard needs to be opened is, this is a stick that needs to be opened. So I'll try to open it. This is the power button, you know that, and so I'll try to open it. Let's see. So first of all, what I'll do, I'll shut it down, and I'll shut it down. Where is the cursor? Here is the cursor, and it is shutting down. Fine. So Windows, this particular system is using Windows 7. Home, I think it's home. It's clear here. Home Premium. So you can see how annoying the sound is. See, listen. बहुत ज़्यादा साउंड है, और हम कोशिश करेंगे कि साउंड ना हो। इसको खोलने की कोशिश करेंगे, देखते हैं कि क्या उसके अंदर गंदगी है कि नहीं है। और ये खुलता कहाँ से है? यहाँ से खुलता है, इस जगह से। आप देखिए, है ना, होम स्क्वायर शट डाउन तो हो गया है। हाँ, इस जगह से, है ना, इस जगह से ये खुलेगा। इस जगह पे ये जो है, इस जगह पे मेरे को किसी तरीके से खोलने की कोशिश करनी है। सो अभी मैं अपने टूल्स लेकर आता हूँ, फिर देखते हैं इसका अगर वीडियो बन सकता है। सो आप देख सकते हैं ये वाला अटैचमेंट है। आई डोंट नो ये वीडियो में आपको दिख रहा होगा कि नहीं, पर ये जो है, ये सामने से ना हल्का सा बेंट है। तो क्या होगा कि जब मैं इसको ऐसे ऐसे करके इसको निकालने की कोशिश करूँगा तो इजीली निकल जाएगा। देख रहे हैं, यू कैन सी ये जो, हाँ, ये हिल रहा है ना। अदरवाइज इसको एक्सेस नहीं कर पाते, तो ईज़िली यहाँ से ये डाल के एंड देन वी कैन लिफ्ट इट। सो हम इसको इसके साथ लगा देंगे। ये लग गया। और दिल्ली में बहुत ज़्यादा ये धूल का प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा। देखिए ये कैसे करके आप बस इसको धीरे धीरे खींचते चले जाइए और ये खुल गया। ओके, सो ये आप देख सकते हैं, ये इस तरीके से ये होता है इसमें, और ये पूरा का पूरा खुल गया है। मैं ये कह रहा था कि दिल्ली में धूल की प्रॉब्लम बहुत है यार। अगर आप भी फेस करते हैं, अगर आप किसी तरीके से आप इस धूल से बचते हैं, तो प्लीज़ शेयर कीजिए कैसे करते हैं। कमेंट सेक्शन में प्लीज़ लिखिए, बिकॉज मैं तो परेशान हो चुका हूँ इस धूल से। क्या करें, यही पॉल्यूशन है। सो अब मैं क्या करूँगा कि मैं इन स्क्रूज़ को खोलूँगा और फिर खोल के आपको दिखाता हूँ। ये स्क्रूज़ ही हैं जो कि बेसिकली आप अगर ध्यान से देखेंगे कि, हाँ, सो ये देख रहे हैं, ये जो चीज़ है इसमें इस कीबोर्ड को इन स्क्रूज से अटका के रखा हुआ है। सो मैं इसको हल्के से ही रखता हूँ, और पहले काउंट कर लीजिए कि कितने स्क्रूज हैं, तो कहीं स्क्रू मिसप्लेस ना हो जाए, बिकॉज दीज आर इम्पॉर्टेंट।
और ख्याल रखिए कि स्क्रीन के ऊपर ना ठोकर लग जाए यार। बस जो प्रोफेशनल्स होते हैं उनको तो पता है कि क्या होता है क्या नहीं होता। अब हम लोग तो खुद ही करने वाले, ऐसा करके देख लेते हैं छोटा मोटा काम। तो जितना प्रिकॉशन ले सको उतना बढ़िया। ओके, सो ये खुल गया। अब हम इसको बस कुछ नहीं करना है, हमें इसको लिफ्ट करना है। एंड यू कैन सी इतनी इजीली अब लिफ्ट हो जाता है। हल्का सा इसको सामने करके एंड देन तो ये पूरा का पूरा, ओह गॉड यू कैन सी द डस्ट घुस गया अंदर यार। ये जो था चीज़ देख रहे हो, ये चीज़ जो था, ये चीज़ भाई साहब यही पता लगा कि आवाज़ करने का कारण है। इसको निकालने के लिए वी नीड अ ट्वीज़र। कैन यू सी, देख रहे हैं वो जो एक स्पंज सा दिख रहा है, शायद से ही टकराता रहता होगा। सो व्हाट आई एम गोना डू, मैं एक ब्रश लेकर आता हूँ एंड देन आपको दिखाता हूँ। सो फ्रेंड्स, आई डोंट नो ब्रश कहाँ गया। सो आई हैव गॉट अनदर अटैचमेंट। यू कैन सी इसमें क्या है, ये यहाँ से और छोटा सा पाइप है एंड देन दूसरा सिरा यहाँ से है। सो एक तरीके से ये ब्लोअर का काम भी करता है। मैं इसको ब्लो करके साफ़ करने की कोशिश करता हूँ, देखता हूँ कि ये अगर कुछ साफ़ कर सकता है तो। सो मैं इससे ब्लो करूँगा और कोशिश करूँगा कि देखिए इसके अंदर, खुद के अंदर भी कितनी गंदगी है यार, क्या करें। सॉरी गाइस। सो एज यू कैन सी इसमें बाल अटके हुए हैं और शायद से ये भी कारण है। इसको धीरे धीरे करके निकालने की कोशिश करनी है यार। ओ गॉड, ये तो पूरा फंसा हुआ है, ये कैसे निकलेगा? ये सब कारण हो सकता है। इसको नीचे से फिर खोलना पड़ेगा क्या? ले, टूट ही गया। दिस इज बैड लक। इसको चला के देखें। देखिए बंद हो गया ये। मैंने इसको सिस्टम को चलाया है फिर से एंड देखते हैं इसे कैसे बिहेव करता है। दिस लॉट्स ऑफ डस्ट यार, इसकी तो खोल के सफाई करनी चाहिए। Starting windows. मैं देखता हूँ इसको एंड देन आई विल कम बैक एंड टेल यू। माँ, पापा ने खराब कर दिया। तत्व आ गए हमारी हेल्प करने के लिए। सो तत्व पकड़ेंगे इसको। अब स्क्रीन में लग गया। बहुत स्टबर्न सा वो है, देखा कितनी मुश्किल से निकल रहा है। अभी निकल जा, साफ हो जा अच्छे से। सो एक तरीका करते हैं, इससे इसको अटका देते हैं एंड उसको
था, पता नहीं कहाँ गया। ओके, नो प्रॉप्स। मेरी चीज़ों को खोने के लिए थैंक यू। एज यू कैन सी, इसको हल्के हल्के मोशन से मैं इस तरीके से क्लीन करने की कोशिश कर रहा हूँ। होपफुली ये हमारे प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा। ये जो आप देख रहे हैं, ये जो वायर्स हैं, ये वायर्स ख़राब नहीं होनी चाहिए, बिकॉज इसी से उसको पावर मिलता है। सो उनको कुछ नहीं होना चाहिए। अगर आपका यही मॉडल है तो ये इस तरीके से आप कर सकते हैं। मोस्टली लैपटॉप्स में ना ऐसा ही होता है। सो कब से पुराने वाले में तो यही होता था। हाँ, एप्पल, उसके लिए एप्पल ख़रीदना पड़ेगा ना, एंड हमारे पास तो है नहीं। जब होगा तो हम उसका वीडियो बना के दिखा देंगे। तो इससे गुड न्यूज़ है कि हमारे चैनल का मोनेटाइजेशन चालू हो गया है। सो प्रीटी सून अगर हम लोग अपने एक्सपीरियंस शेयर करेंगे आप लोगों के साथ कि क्या अर्न कर रहे हैं, कितना अर्न कर रहे हैं और क्या बन रहा है, बिकॉज दिस कम्प्लीटली मेड फॉर इंडियन मार्केट्स। और इंडियन मार्केट्स में हम किस तरीके से इसको कितना अर्न करते हैं, तो एक एस्टिमेट मिलेगा एंड विल डेफिनेटली शेयर विद यू गाइस। ये देखिए ज़रा सा, ये बाल भी निकला ना उसके अंदर, सब जाके चिपक गया था, पता नहीं कैसे घुस गया इसके अंदर। बीच बीच में आपको दिख रहा होगा कैसे करके धूल निकल रहा होगा इसके अंदर से ना, और निकले ही जा रहा है। मैं तब से साफ़ करे जा रहा हूँ। तो कितना बड़ा वीडियो बन गया, 12 मिनट। ओके, बहुत कैन सी कितना ज़्यादा। अभी सारी क्लीनिंग कर रही है, इसकी हुई है। हर ब्लेड का क्लीन करना पड़ेगा आराम से। सो पेशेंस की ज़रूरत है अगर और आराम से करना है ताकि ये टूटे ना। आई होप कि इससे हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, क्योंकि अगर नहीं होगा इससे तो फिर तो थर्मल पेस्ट वगैरह वाला जो सिस्टम होता है उसके लिए आपको खुद करने से बेटर है कि आप जाके उनसे करवा लें, जिन्होंने बार बार वो करते रहते हैं, खोलते रहते हैं, तो दे आर एक्सपीरियंस्ड गाइस। पर हाँ, ये भी इंश्योर कीजिएगा कि जिससे करवा रहे हैं वो इस सब चीज़ों को करता है। जो भी कंपोनेंट लेवल वाले क्लियरेंट काम करते हैं ना, वो इनको ज़्यादा अच्छे तरीके से कर पाएंगे। वो उसके ऊपर ना एक थर्मल पेस्ट लगा के एंड देन फिर उसको सब कुछ बंद कर देते हैं, तो वो इजीली हो जाता है। ओके, एक ब्लूअर से ऑन ছিল। हमारे पास ट्विज़र भी है ना पकड़ने का। हाँ? पकड़ने का ट्विज़र है ना, ट्विज़र काटने वाला है। नहीं पकड़ने वाला, क्योंकि इसके अंदर हाँ, ना है। तो जरा सा लेकर आया जाए। वीडियो बन रहा है क्या, रुका हुआ है? बन रहा है। एंड आवाज़ अभी भी है, आवाज़ तो कम हुई नहीं है। हमने चलाया है अब देखने के लिए कि चला फैन। एज यू कैन सी ये चल तो गया है, लेकिन इसको हमें
बोर्ड। चलते रहे, हमें यही देखना है कि तेरी आवाज़ कितनी आ रही है। आवाज़ अभी भी है ज़्यादा ये भी। पर फिर भी हाँ उतनी कंपैरिजन में कम है जितनी हो रही थी ना। बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा था, तो आवाज़ ज़रा सा तो कम हुआ है। और वापस जैसे मैंने इस वीडियो की स्टार्टिंग में ही उसको आवाज़ सुनाई थी, मैं खुद भी उसको चेक करूँगा। ये देखिए, देख रहे हैं यहाँ पे, ये पता नहीं यार ये क्यों। और भी कुछ है यहाँ पर टेप जोड़ के रखा है। हाँ, वो लोग उसको इंसुलेट करते हैं ना, ये बस ड्राइव होता है ना। ये चाइना का भी है, मेड इन चाइना, डेल्टा इलेक्ट्रॉनिक्स। भगवान जी, डी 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 ना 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 ना। होली कब है भाई? अंग्रेजी जगह होटल है। ओके, सो अब हम इसको बंद करेंगे बिकॉज कीबोर्ड के पीछे ये स्टेनलेस स्टील है। ये स्टेनलेस स्टील है क्या? आई डोंट नो, पर आई नो दिस कि मैं इसको भी शट डाउन करने वाला हूँ और शट डाउन का कमांड दे दिया है। आवाज़ अभी भी उतना है या कितना है वो तो चलने के बाद ही पता चलेगा। तो इसमें सीडी डालते हैं। सीडी, हाँ सीडी भी डालता है। आपको इशूस का भी सीडी ठीक करना यहाँ पे पड़ेगा। हाथ लगाने से समझ में भी आ जाता है। इशूस का सीडी ठीक करना पड़ेगा। सीडी प्लेयर क्यों, क्या हो गया उसको? उसको ऐसे हो जाती है जब ऑन करते हैं ना। हाँ, सब धूल का प्रॉब्लम है। उस बार खुलता नहीं है। उस बार अगर धीरे से भी जब जाए 2 मिनट तक वो क्लीन करना उसकी पड़ेगा, आवाज़ निकलती रही है। क्लीन करना पड़ेगा। कितना पुराना मॉडल है? 2011 का मॉडल है। 11? यस, मैं पैदा हो गया था। हाँ। हम मसूरी गए थे, फिर वहाँ से आने के बाद ही हमने ये वाला मॉडल खरीदा था। आज है वुमेन्स डे है, आपको पता था? यस। ओके, वीडियो अभी आप बंद कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपने देख लिया कि क्या किया, कैसे खोलना होता है। बंद करना भी दिखा रहा है। सो जरा सा बंद करने से पहले इसको भी साइड में हम लोग क्लीन कर लेते हैं। हाँ, हल्का सा यहाँ पे धूल मट्टी जमी हुई है। सो लेट अस क्लीन इट ऑफ। जरा फूंक मार देते हैं, जो हमारा फेवरेट काम होता है। और फिर इस देखिए ये स्लॉट है, ये अंदर इस तरफ घुसा के एंड देन ये ऑटोमेटिकली अपने की के पोजीशंस में आ जाएंगे। एंड हमने वो जो 4 स्क्रू रखे थे उनसे हमको इनको टाइट कर देना है। सो इसमें लगाओ, ये मैग्नेटिक है। नहीं तो तुम 4th क्लास में पढ़ते इसलिए तुमको लग रहा है। इट्स वेरी सिंपल, ठीक है। बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है इसको बिकॉज वो प्लास्टिक के नीचे, तो आप इसको हल्का सा उतना ही टाइट कीजिए जितनी ज़रूरत है। बिकॉज नॉर्मली मैं तो इस कीबोर्ड को यूज़ करता नहीं हूँ और हमने अपने USB पोर्ट वाला USB कीबोर्ड यूज़ करते हैं, तो इसीलिए इसकी ज़रूरत नहीं है। और अगर आप लोग आजकल तो अलग अलग तरीके के कीबोर्ड्स भी आ गए हैं। यहाँ पर भी टच पैड आ चुका है इस जगह पे। ठीक है, ये हमने इसको बंद कर रहे हैं स्लोली। टोटल 4 लगेंगे और बहुत टाइट, वही बोलूँगा बहुत टाइट नहीं, नॉर्मल आराम से बंद। अगर टाइट लगा दिया तो टूट जाएगा। हाँ, अगर टूट भी सकता है तो फिर आपका स्लॉट ख़राब हो जाएगा। अब क्या है, किस लिए वो करेंगे, क्योंकि यही चीज़ है जो कि धूल को घुसने से रोकता है ना।
जितना भी लगाता है, इतने सालों में मैंने इस साल ही इसको खोल के इसको साफ़ करा है, तो बहुत सालों की गंदगी थी। एंड देन आप ये देख रहे हैं, ये बिडिंग है, बिडिंग को आप धीरे धीरे से जैसे निकाला था वैसे ही हल्के हल्के से टाइट कर दीजिए, ये अपने आप बंद हो जाएगा। और बस हो गया, हो गया। सो ये कर दिया हमने और अपना सिस्टम ऑन कर लिया है। एंड मुझे ऐसा लग रहा है कि साउंड कम है। हाँ, मुझे ऐसा लग रहा है साउंड कम है, बहुत कम है। जितना ये कर रहा था बहुत ज़ोर से आवाज़ कर रहा था। सो अभी के लिए तो मेरे प्रॉब्लम सॉल्व हो गया एंड विल सी इट अगेन लेटर। और कोई एक वीडियो बनाएंगे कि इसको साफ़ कैसे करा जाए, इसका भी कोई तरीका निकालते हैं, फिर आपको इस साथ शेयर करते हैं। थैंक्स फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड सॉरी ये वीडियो बहुत लंबा बन गया। और फॉर दोज ऑफ यू जो जानना चाहते हैं कि कौन सा मॉडल है, तो